आखिर क्यों हमारी बॉडी से ऐसी आवाज आती है? आज आपको हमारी बॉडी के बारे में एक मजेदार फैक्ट बताऊंगा, तो एंड तक बने रहिए दोस्तों। जब भी आप अपनी गर्दन या उंगलियों को मोड़ते हैं तो हमें ऐसी आवाज सुनने को मिलती है। दरअसल हमारी बॉडी के जॉइंट्स वाले बोन के बीच साइनोवियल फ्लूइड पाया जाता है, जो दोनों हड्डियों को आपस में रगड़ खाने से रोकता है। और जब भी हम अपनी बॉडी के इन पार्ट्स को इधर उधर स्ट्रेच करते हैं तो यह फ्लूइड हमारी हड्डियों को लचीला और स्मूथ मूवमेंट में मदद करता है। इस द्रव में ज्यादातर कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के छोटे छोटे बबल्स होते हैं। जब आप अचानक कोई जोड़ खींचते हो या मोड़ते हो तो वो गैस बबल्स फटते हैं और हमें ये आवाज आती है। तो क्या आपको ये पहले पता था? आपको ये फैक्ट कैसा लगा? कमेंट में बताइए।